जय श्री कृष्णा सभी को। आज हम लोग इस प्रतिष्ठित स्कूल में भ्रमण करते हैं। यह गुमला जिला का एक बहुत ही प्रतिष्ठित स्कूल है जिसका नाम संत इग्नासियस हाई स्कूल गुमला है। इसकी स्थापना 1934 में हुई थी। इसके बाद इंटर कॉलेज की स्थापना 2004 में हुई है। यह प्रतिष्ठित शैक्षणिक केंद्र जो शिक्षा और अनुशासन के लिए जाना जाता है। यहाँ का माहौल बहुत ही सुंदर है। चारों ओर हरियाली और अनुशासित स्टूडेंट बहुत ही मन को मोह लेते हैं। यह स्कूल मुझे अपना सा इसलिए भी लगता है क्योंकि यहीं से मेरे हस्बैंड की शिक्षा दीक्षा हुई थी। जब मैं इस स्कूल में जाती हूँ तो मुझे बहुत ही अपनापन लगता है कभी वो यहाँ पे आए होंगे, इसलिए मुझे इससे बहुत ही लगाव सा लग रहा है। आप भी इस स्कूल का भ्रमण कीजिए। मैं म्यूजिक लगा दे रही हूँ और आप इसका आनंद लीजिए। स्कूल का कैंपस, यहाँ पे बड़ा सा स्टेडियम, म्यूजियम, ट्राइबल म्यूजियम आदि सभी कुछ है।